आज फ्राइडे का दिन है और अभी देखो मगरिब की अजान हुई है और नमाज हुई। उसके बाद देखिए आप यहाँ पर बहुत तेज़ बारिश हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए बाहर नज़र आ रहा है। ये देखिए बहुत तेज़ बारिश हो रही है बाहर। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह, इतना शानदार मौसम हो गया है मक्का का। चलो हमें ये भी नसीब हुआ कि आज फ्राइडे के दिन हमने मक्का की बारिश भी देख ली। देखिए आप देखिए अल्हम्दुलिल्लाह कितनी तेज़ बारिश हो रही है। रहमत की बारिश हो रही है, अल्लाह का शुक्र है। ये हम अपनी खिड़की में बैठे हुए हैं रूम के अंदर। देखिए नीचे लोग भी बैठे हुए हैं और तेज़ बारिश का मतलब अल्हम्दुलिल्लाह लुत्फ़ भी उठा रहे हैं। हो माशाल्लाह माशाल्लाह, देखिए तेज़ बारिश हो रही है। ये देखिए अल्लाह का बहुत एहसान है कि हम अपनी खिड़की से ये सब नज़ारा देख पा रहे हैं। कि हरम है, अभी अभी यहाँ मगरिब की नमाज हुई है और आज दिन को तेज़ धूप थी, जुम्मा था, मैं भी गया था नमाज़ पढ़ने यहीं पर। और अभी शाम को देखो आप मौसम एकदम चेंज हो गया है और एकदम सुहाना मौसम हो गया है। ऐसा लग रहा है जैसे इंडिया में बारिश हो रही है। ये तेज़ हो गई बारिश और भी, जो आवाज़ आ रही है वो एकदम तेज़ हो गई है। देखिए देखिए ये और तेज़ हो गई है। कितनी तेज़ आवाज़ हो रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह, हम तो अपने आप को बहुत लक्की समझ रहे हैं कि भाई चलो हमने तो मक्का की बारिश भी देख ली। ये देखिए क्या व्यू है, क्या नज़ारा है माशाल्लाह। ये देखिए इतना पानी है, देखो देखो पानी इकट्ठा हो गया है यहाँ पर नीचे हरम में। ये देखिए ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ठंडी ठंडी हवाएं आ रही है हमारी खिड़की से, जहाँ से मैं वीडियो शूटिंग कर रहा हूँ। मैं सोच ही रहा था नीचे जाके शूटिंग करूँगा और कोई वीडियो बनाऊँगा बारिश का, लेकिन अल्लाह करम है कि मुझे नीचे नहीं जाना पड़ा और यही मैं अपनी खिड़की से ये नज़ारा देख रहा हूँ।
बहुत ही ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है माशाल्लाह। चलो अल्लाह हाफिज़, इंशाल्लाह मिलते हैं।